हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपसे कोल्ड एंड कफ की होम रेमेडी शेयर कर रही हूँ। इसके लिए हमें चाहिए होंगे हनी, तुलसी के पत्ते, जिसे मैंने 15 से 20 मिनट पानी में सोख करके छोड़ दिया था। इस होम रेमेडीज़ को आप आफ्टर 6 मंथ के बेबी के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम इस कटोरी में जो पानी है उसको निकाल देंगे। उसके बाद अपने अंगुलियों के सहारे से हम इसे धीरे धीरे मैश करेंगे, जिससे तुलसी का पत्ते का जो रस है वो निकल आएगा। देखिए, सारा रस निकल आया है। इसके बाद हम स्पून में हनी लेंगे। और ये होम रेमेडीज रेडी है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे प्लीज़ लाइक कीजिए। थैंक यू।